इस वीडियो के माध्यम से मेरे पास एक स्टार्टर टीवी है जो कि 14 इंच का पोर्टेबल टीवी है, जिसमें हमारा प्रॉब्लम क्या है, पिक्चर बन रहा है और इसमें हमारा साउंड का प्रॉब्लम है, जो कि हम इसका वॉल्यूम दिखा देंगे। वॉल्यूम हमारा 74% हमारा वॉल्यूम इसका बढ़ा हुआ है और जो हमने डिटेल्स कनेक्ट करके रखा है इसका मैं वॉल्यूम बढ़ा के दिखा दूँगा। यहाँ पर मैंने वॉल्यूम को फुल करके रखा है, यहाँ पर मैंने लीड वगैरह भी लगा कर रखा है और यहाँ से भी हमारे तीनों लीड कनेक्टेड है। तो इस प्रॉब्लम किस प्रकार से फिक्स करेंगे, चलिए आज इस वीडियो में आपको दिखाते हैं। सबसे पहले इस टीवी का बैक कवर ओपन कर लेंगे। आज मेरे पास कस्टमर लेके आया है तो जस्ट मैं वीडियो बनाना शुरू कर दिया हूँ। चलिए मैं इसका बैक कवर ओपन करके दिखा देता हूँ आपको। तो यहाँ पर मैंने इसका बैक कवर ओपन कर लिया, इसको मैंने साफ़ सफाई किया है। साफ़ सफाई करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि टीवी बहुत साल बाद खुलता है तो काफ़ी ज़्यादा डस्ट और धूल मिट्टी होता है। तो आज मैं आपको बताना चाहूँगा, जो यहाँ से वायर आ रहा है 2 पिन वाला जैक है, ये हमारा कीपैड का है और यहाँ से हमारा जो आ रहा है 3, ये दो हमारे कनेक्टर जो है आपको यहाँ ध्यान देना होगा। जो ये सेंसर साइड से आ रहा है ये आपको कनेक्टर छोड़ देना होगा फ़िलहाल के लिए। जो स्पीकर का जैक है 2 पॉइंट वाला, ये वाला, तो इसको आपको लगाना होगा। एक स्पीकर का पॉइंट लगा लेंगे क्योंकि दोनों स्पीकर पैरेलल पर ही कनेक्ट रहते हैं, दोनों का कनेक्शन सेम ही रहता है। तो इसको मैं यहाँ पर एक लगा ले रहा हूँ। ऑडियो वीडियो वाला जो पिन का जैक है इसको भी मैं लगा लूँगा। सबसे पहले प्लेट को उल्टा कर दूँगा। प्लेट को उल्टा करने के बाद हम चले दो जैक इस जगह पर ही ऑडियो वीडियो वाला जो जैक है इस साइड मैंने लगा दिया है और एक साउंड का कनेक्टर मैंने लगा दिया है। इस जगह पर मैं देने जा रहा हूँ। सबसे पहले सप्लाई का भी कनेक्टर लगा, तो मैंने सप्लाई का भी कनेक्टर लगा दिया। मल्टीमीटर का एक प्रॉप मैंने अर्थ कर दिया है यहाँ पर बॉडी पर। इसके बाद हम यहाँ पर चेक करेंगे। सबसे पहला डायोड जो है यहाँ पर हमको कितना मिल रहा है, जो कि हमको बहुत ही ज़्यादा वोल्टेज मिल रहा है मेरे हिसाब से। तो यहाँ पर चेक करें 153 और यहाँ पर वर्टिकल के लिए 34-35। यहाँ पर चेक करें, यहाँ पर रेगुलेटर के लिए कितना मिल रहा, 15 मिल रहा। इसके यहाँ पर देखें, यहाँ पर हमारा जहाँ पर क्या होता है कि 15 वोल्ट की सप्लाई, वहाँ पर 22 वोल्ट मिल रही है। तो ये सब सप्लाई ज़्यादा है, तो इसके कारण हमारा जो प्रॉब्लम बन रहा था। तो इसके बाद हम साउंड ऐसे पर चेक करेंगे तो यहाँ पर देखें, यहाँ पर 21-22 मिल रहा और यहाँ पर टच कर रहा हूँ तो कोई भी साउंड नहीं आ रहा। सबसे पहले सप्लाई को स्टेबल करूँगा, फिर देखते हैं प्रॉब्लम निकालने का। प्रॉब्लम आपको बता देता हूँ, कहीं पर आप छेड़खानी मत करें। तो आप ध्यान दें कि यहाँ पर जो एक प्रीसेट लगा रहता है, ये चाइना सप्लाई लगी हुई है, तो इसमें हमारा जो प्रीसेट है, इस प्रीसेट के माध्यम से वोल्टेज को एडजस्ट किया जाता है। अब मैं ये भी कंडीशन आपको बता देता हूँ, अभी आप एडजस्ट करेंगे तो आपका वोल्टेज एडजस्ट हो जाएगा, लेकिन कुछ दिन बाद ये इसका यही जड़ से हमारा जो प्रॉब्लम होता है, क्या होता है कि ऑटोमेटिक वोल्टेज अप डाउन होना, ये सब समस्या बनती है। इसलिए आप प्रीसेट बदल दें। प्रीसेट इतना ज़्यादा कोई महंगा नहीं आता, कॉस्टली नहीं आता, तो प्रीसेट बदल दें। और जब आपको लगता है कि आपको सप्लाई बदलना चाहिए, मैं सिर्फ इतना ही बदलूँगा क्योंकि सप्लाई बदलने से कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। तो पहले सबको हम इसको बदलेंगे। चलिए मैं इसको दिखाता हूँ। इस जगह से मैंने प्रीसेट निकाल लिया। प्रीसेट का आपको नंबर दिखाएंगे, उसके बाद हम यहाँ पर दूसरा प्रीसेट का उपयोग करेंगे। तो यहाँ पर इसका 205 नंबर का लगभग शायद प्रीसेट है, 205 नंबर का। यहाँ पर हम तुम यहाँ पर 202 नंबर का प्रीसेट लगाएंगे, जो कि हमारा 2 KB का है। तो यहाँ पर 1K 2K का प्रीसेट लगाएंगे तो वोल्टेज एडजस्ट हो जाएगा। चलिए मैं 2K का प्रीसेट ले गया। तो इस जगह पर मेरे पास एक नया प्रीसेट है, जो कि इसका नंबर भी वही सेम ही है। तो मैं बताना चाहूँगा सेम ही क्यों है, क्योंकि मेरे पास एक नया सप्लाई जो कि फेल हो चुका था, तो उसका प्रीसेट तो सही होगा। तो इसलिए मैं सप्लाई को अभी साइड में कर दूंगा और इस जगह पर ये प्रीसेट लगाऊंगा। और प्रीसेट, ये दोनों प्रीसेट में आप देख कर अंदाजा लगा सकते हैं कौन सा प्रीसेट कितना अच्छा है। ये ओल्ड प्रीसेट है, इसमें हल्का फुल्का जंग भी है, लेकिन ये एकदम फ्रेश प्रीसेट है 205 नंबर का। अब 5 तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब हम इस प्रीसेट को इस जगह पर फिक्स करेंगे और इसका वोल्टेज को एडजस्ट करेंगे। चलिए इसको फिक्स करके दिखाता हूँ। इस जगह पर मैंने प्रीसेट को लगा लिया है, यहाँ पर शोल्डर वगैरह मैंने कर दिया है। इस जगह पर ये पावर जैक भी लगा हुआ है। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, इस जगह पर इसका वोल्टेज को मुझे एडजस्टिंग करना होगा। वोल्टेज को एडजस्ट करने के लिए इस प्रीसेट को रोटेट करके, ये मतलब घुमा कर, इससे वो हमारा वोल्टेज एडजस्ट करना होगा। और जो 110 वोल्ट की लाइन का डायोड है, उस जगह पर मैं यहाँ पर एक मल्टीमीटर का जो प्रॉप है, मैंने वहाँ जगह पर मल्टीमीटर पर 110 वोल्ट की लाइन पर मैंने डायोड पर वहाँ पर पॉजिटिव वाले पॉइंट पर मैंने रेड वाले प्रॉप अटैच कर दिया। एक प्रॉप तो हमारा अर्थ है बॉडी पर। ओके, इस जगह पर एक, तो अभी मैंने मल्टीमीटर को 110 वोल्ट की लाइन पर मैंने सेट कर दिया। इस जगह पर मैं सप्लाई देने जा रहा हूँ। इसके बाद हम इसका वोल्टेज देखे बहुत ही हाई हो रहा है, इसलिए मैं एकदम से ग्लो कर जा रहा, तो हम ज़्यादा देर तक नहीं छोड़ सकते। इसका रोटेट करेंगे इसको यहाँ पर देखकर धीरे धीरे करके। तो 110 पर इसको हम फिक्स कर देंगे, 110 111 इतने पर इसको हम फिक्स कर देंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पर देखिए 113 और इसको और रोटेट करेंगे तो 106 100, ये देखिए मैं इसको 109 पर मैंने फिक्स कर दिया। 109.2 वोल्ट दिखा रहा है। सामने का पिक्चर देखेंगे तो लोगो चलने लगता था। तो यहाँ पर फुल स्क्रीन आ चुका है, जो कि हमारे स्क्रीन पर छोटा हो रहा है। अभी हमारे स्क्रीन का प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। ओके,
तो मैंने इस जगह पर अभी सप्लाई लाइन से कनेक्ट कर दिया। यहाँ पर मैंने डीटीएच कनेक्ट कर दिया। इसके डीटीएच का ऑडियो वीडियो वाला पॉइंट यहाँ पर मैंने लगा दिया है और पूरा मैं ऑडियो वीडियो इसका ओके, कोई भी दिक्कत नहीं। चलिए मैं इसका वोल्टेज एक बार टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा। तो वोल्टेज टेस्ट करने से आपको पता चल जाएगा कि हमारा आखिर फॉल्ट क्या था और हमको ज़्यादा मशक्क़त करने की जरूरत तो नहीं पड़ी है। तो यहाँ पर इसका सबसे पहले हम चेक करेंगे। यहाँ पर 110 वोल्ट की लाइन पर जो हमारा फर्स्ट डायोड होता है 110 वोल्ट हमारा प्रॉपर्ली दिखा रहा है। दूसरा सप्लाई जो होता है हमारा 24 वोल्ट जो हमारी वर्टिकल सेक्शन को यहाँ पर हमारा वर्टिकल के लिए जाता है। यहाँ पर देखिए एक आईसी लगी हुई है जो कि इसका बीच वाला जो पॉइंट है ग्राउंड है और यहाँ पर लेफ्ट साइड वाले यहाँ पर हमारी 24 की सप्लाई जा रही है। तो यहाँ पर हमारा 24 वोल्ट प्रेजेंट हो रहा है, 24.4 वोल्टेज। उसके बाद यहाँ पर हमारा देखें, यहाँ पर हमारा क्या होता है 10 वोल्ट की सप्लाई जो कि रेगुलेटर सेक्शन को ऑपरेट करने के लिए सप्लाई जाती है। यहाँ पर आपको पहले क्या मिल रहा था मैं आपको बताता हूँ। 15 वोल्ट की सप्लाई मिल रही थी और यहाँ पर 33-35 की सप्लाई मिली, जहाँ पर 25 मिल रही थी, यहाँ पर 24 मिल रही थी। और यहाँ पर हमारा जो साउंड सेक्शन के लिए वोल्टेज जाता है 15 वोल्ट, यहाँ पर देख रहे हैं। यहाँ पर 15 की जगह पर यहाँ पर 22 वोल्ट की सप्लाई जा रही थी। और इस जगह पर आप चेक करें, यहाँ पर हम सभी जगह पर, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर मेरा 15 वोल्ट, यहाँ पर मेरा प्रॉपरली 15 वोल्ट आ रहा, जो कि यहाँ पर पहले 22 वोल्ट की सप्लाई आ रही थी। तो यहाँ पर 15.32 ऐसा वोल्ट आ रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है। और मैं आपको सामने का पिक्चर भी दिखाता हूँ, चलिए इसको बैक करके। तो यहाँ पर देखें इसका पिक्चर क्वालिटी भी सही है। और इस जगह पर जो यहाँ पर से कटिंग रहा था, छोटा पिक्चर हो रहा था और इसका ब्राइटनेस भी कम था। तो हमने जब वोल्टेज को एकदम स्टेबल किया 110 पर मैंने वोल्टेज को फिक्स कर दिया। उसके बाद जो मेरा साउंड का प्रॉब्लम है सॉल्व हो चुका और हमारा जो छोटा पिक्चर का प्रॉब्लम था वो भी सॉल्व हो चुका और जो एसटी से हल्की हल्की चिड़चिड़ाने की आवाज़ आ रही थी वो भी सॉल्व हो चुकी है। तो मतलब एक समस्या की वजह से काफ़ी ज़्यादा समस्या झेलनी पड़ी। तो हमारा जो फाइनली जो हमारा प्रॉब्लम था मेन, तो हमारा प्रीसेट का था। तो हमने जब प्रीसेट को चेंज किया तो हमारा जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो चुका है। अभी मैं वीडियो को म्यूट कर देता हूँ। बाकी जो साउंड है आ चुका है, कोई भी दिक्कत नहीं, मैं फिर भी एक बार साउंड सुना दूंगा और यहाँ पर इसका आवाज़ को थोड़ा सा बढ़ा दूंगा। आदि किसानों की आय के साधन हुआ करते थे। तो इस जगह पर हमारा आवाज़ वगैरह सब कुछ आ चुका है। मैं आपको यहाँ पर ये भी दिखाना चाहूँगा, जिसके कस्टमर की पुरानी लीड थी उसको मैंने लगा कर रखा है। इस जगह से मैंने कनेक्ट करके रखा है, कोई भी दिक्कत नहीं। तो मैं इसको प्रॉपरली पूरा फिटिंग कर दूंगा। तो आज के वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर रख सकते हैं। इस पर लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पर। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।